फ्रेंड, हमने इसका भी ये रहा इसका मॉसफेट एक मॉसफेट है, ये 2 डायोड है और ये इसका मॉसफेट देखिए मॉसफेट कौन सा लगा है, आपको हम जूम करके दिखा दे रहे हैं। 40 से 60 लगा है और ये इसका ब्रिज डायोड, इसमें देखिए 2 मॉसफेट मार दिया, ये 2 डायोड मार दिया। ये कितना है ये देखिए IRF 150 है, जूम कर दे रहे हैं आपको, ये देखिए 50, ये देखिए 30, 60। ठीक है, अभी हम इसको रिप्लेस करते हैं और ये देखिए